तो दोस्तों अभी मैं अंदर जाएंगे, उसके नीचे जो चीक्स है उन लोगों को मैं छोड़ देंगे। ठीक है दोस्तों, मैंने यहाँ से गेट का ताला खोल दिया। क्या हुआ दोस्तों, अभी मैं अंदर जाएंगे, जो उसके नीचे जो चिक्स है उन लोगों को मैंने छोड़ देंगे। ठीक है, चलिए अभी मैं अंदर जा रहा हूँ। कीजिए, अभी मैंने आप लोगों के लिए खाना ले नहीं आया हूँ। सुबह सुबह खा किया खाना, थोड़ी देर बाद इसको खाना देना है। अभी इसको पहले इसको छोड़ना है। हम लोग आपको देखकर थोड़ा एक्सेप्ट हो गया उसको खाने के लिए। ठीक है, अभी मैं दरवाजा अंदर से बंद कर दिया। तो आप लोग देख सकते हैं नीचे अंदर के चप्पल मैंने रख दिया अलग से। वो इसी चप्पल से मैं वो चप्पल अंदर ही रहता है। तो दोस्तों इसी चप्पल से हम लोग काम चला लेते हैं अंदर का। ठीक है, तो बाहर का भी चप्पल अंदर नहीं लेना है, इसीलिए मैंने इसके अंदर एक चप्पल रख दिया दोस्तों। तो इसीलिए मैं अभी अंदर आ गया, चप्पल पहन लिया। तो अभी थोड़ी देर बाद इसको सफाई हो जाएगा दोस्तों। अभी सुबह हुआ है, सुबह 6:30 या 7 बज रहे हैं अभी। तो दोस्तों अभी तोड़ने आप लोग देख रहे हैं। तो अभी मैंने इस चिक्स को छोड़ रहा हूँ। जाओ, सुबह हो गया, जाओ आइए। रात को इसके अंदर खाना देकर रख देता हूँ, क्योंकि रात में अभी ठंड है ना, इसलिए अलग अलग से रहेगा तो ठंड लग जाएगा। तो इसलिए मैं रात को एक साथ रखता हूँ सबको। ठेडी खराब हो ऐसा होना। उसको मैंने हैंड वेट किया था सुबह पहले, लेकिन वो अभी कुछ दिन अंदर इसको छोड़ दिया, लेकिन वो अभी हमारे पास आता नहीं है। जाओ जाओ, जाओ। ठीक है दोस्तों, अब वो देखते हैं चिक्स है, सब छुटा चिक्स है, इसीलिए मैंने रात को एक साथ रखता हूँ। और ये इसे मैं अच्छी तरह से ढक के रख देता हूँ, ठंड नहीं लगना चाहिए। तो इसे छोड़ देंगे तो इसको कहा के ही के बैठ रहेंगे। बहुत बड़ा घर है तो ठंड लग जाएगा, इसलिए मैंने उन लोग को एक साथ रखता हूँ। ठीक है, रात को जो जितना चिक्स है। और भी आप लोग देख सकते हैं इसमें। बात नहीं सुनता। ठीक है दोस्तों, हमारे वीडियो को अच्छा लगे तो वीडियो को जरूर लाइक करिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन आएगा उसको भी प्रेस कर दीजिए। और जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको कंप्यूटर या मोबाइल पे मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसीलिए सब्सक्राइब करके हमारे पास रहिए, हमारे साथ रहिए आप लोग। तो इसलिए आप लोगों का मदद और प्यार के बिना हम कुछ नहीं कर सकते हैं दोस्तों। तो आप लोग जो देख रहे हैं, इधर पर मैंने एक कॉलोनी बनाया है, और फिंच के लिए 40 पैर की एक कॉलोनी में बनाने जा रहा हूँ धीरे धीरे। तो दोस्तों उसका भी वीडियो में कभी कभी आप लोगों के साथ देते रहेंगे। तो दोस्तों इसीलिए कह रहा हूँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे मोटिवेशन को थोड़ा मोटिवेशन कर दीजिए दोस्तों। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो अभी फिलहाल यहाँ सब अंदर सब बाहर देखिए, यहाँ पर जो 40 पैर के लिए मैं 40 पैर के लिए जो कॉलोनी बनाने जा रहा हूँ वो फ्रिज के लिए। ठीक है दोस्तों, इसका लंबाई होगा 10 फुट और गहराई होगा 4 फुट, और इसका जो डीप होगा 2 फुट करके मैं बना रहा हूँ। इसका 40 पैर के लिए साथ ही में बना रहा हूँ। ठीक है, धीरे धीरे बनाऊंगा, जितना टाइम लगेगा तो लग जाएगा, कोई बात नहीं, 1 महीना तक लग जाएगा। तो धीरे धीरे बनाने से में तो उसका पूरा वीडियो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे दोस्तों। बाद में कंप्लीट हो जाने के बाद उसका भी वीडियो में आप उसका शेयर करेंगे। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद है वीडियो को देखने के लिए। ठीक है दोस्तों।
अभी तक घर सफाई नहीं किया है दोस्तों। घर पे अभी सफाई होगा, उसके बाद उन लोगों को खाना प्रोवाइड करेंगे। अभी रात में जो ऐसा काल मैंने गम प्रोवाइड किया था, वो अभी गम का कुछ छिलका ले गया, वही खा रहा है दोस्तों। कोई बात नहीं। तभी इधर इधर पर आप देख रहे हैं, लाल चाक मैंने दिया था, वो भी ख़त्म हो गया। तो और चावल भी प्रोवाइड किया था उन लोगों को, वो भी खा रहा है। तो दोस्तों अभी मैंने फ़िलहाल उसको लीवर देंगे दोस्तों। आज लीवर का डेट है, आज 2 दिन दिया है और 2 दिन लीवर चलेगा, उसके बाद बिफ्रेल चलेगा, उसके बाद मल्टीविटामिन सब चलेगा। लेकिन अभी दोस्तों टाइम सुबह के सुबह हो गया, तो सुबह के इसको सफाई करने का टाइम है दोस्तों। अभी मैं इसको सफाई करेंगे, उसके बाद सब कुछ काम करके उसके बाद मैं दुकान पर चला जाएगी। ठीक है दोस्तों, फिर सुबह उठ के काम को छोड़ के उसके बाद घर में जाता। अभी मतलब दुकान का समय हो चुकी है, तो अभी जाना पड़ेगा दोस्तों। तो अभी इसको सफाई करके उसके बाद दुकान में चला जाता हूँ। ठीक है, पहले मूढ़ी दो, मूढ़ी सब मूढ़ी खाएंगे। पहले घर को सफाई करना पड़ेगा, उसके बाद देंगे। ठीक है, कुछ चिप्स देखेंगे अंदर, इधर पर चिप्स है दोस्तों। देखिए अंदर 4 चिप्स है, वो बड़ा हो चुकी है और 1-2 दिन के अंदर वो बाहर आ जाएगा दोस्तों। वो भी बहुत सब में अंदर चिप्स है, वो अभी इसका अपडेट मैं अभी नहीं दे रहा हूँ। दूसरे वीडियो में आप लोग अपडेट करेंगे कौन से चीज़ें हैं, कौन सब में अंडा और चिक्स है। ठीक है, कुछ चीज़ बड़ा हो चुके नीचे आ गया, और कुछ चीज़ अभी देख सकते हैं इधर पर 4 चिक्स है, वो भी बाहर आ जाएगा दोस्तों। 4 है अभी, और देखिए 4, 1 2 3 4 तो एक एग्जीबिशन का कलर आ गया दोस्तों। यहाँ पर सफ़ेद कलर का जो देख रहे हैं उसके, कोई शायद एग्जीबिशन से तरह देख रहा है उसको मैंने। ठीक है, और भी उधर भी है। ठीक है दोस्तों, और वीडियो को अच्छा लगे वीडियो तो जरूर एक लाइक करना, और कमेंट करके कुछ बोलना चाहते हैं तो दोस्तों